टू द चैनल एवरीवन। सो अभी टाइम हुआ 10:30 बजे। आज है सैटरडे 27 फेब और आज हम आपको लेके चलने वाले एक खास जगह। सो वी थॉट ऑफ ब्रिंग सम आउटडोर एक्टिविटीज बिफोर द विंटर इन दुबई गेट्स ओवर। और अभी स्वागता सभी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट जमा कर रही है और मैं आई एम ऑल सेट रेडी। सो विद द हाफ पैंट एंड माई फेवरेट टी शर्ट, फेवरेट कलर टी शर्ट रादर, ब्लू कलर। सो this is how we collect all our equipments before going anywhere. Yes. So this is our GoPro, this is our G7X Mark II. और ये Sony ZV-1 है, इसमें कुछ खाने पीने का सामान। And also guys, before heading out, one small request to, if you have not subscribed to your YouTube channel, please do subscribe, which is Abhishek and Swagata, which used to be ANS Vlogs. अगर आप ANS Vlogs से भी सर्च करोगे तो भी आएगा, Abhishek and Swagata से सर्च करोगे तो भी आएगा. So let's get started. So guys, right now the time is 11:25 और rather 11:34, सॉरी 10 मिनट में हो गया 34, क्योंकि अभी हम लोग फास्ट ट्रैक पे है, सो टाइम फटाक से निकल रहा है। और एज पर माई वेज इट इज सेइंग कि 12:25 को हम लोग रीच होने वाले हैं। अभी किधर हम लोग जा रहे हैं ये बताना मैं एक्चुअली भूल गया। ऑफकोर्स टाइटल में अब तो आपने पढ़ा रहेगा, पता नहीं हम लोग क्या टाइटल डालेंगे, लेकिन हम लोग जा रहे हैं शीश पार्क और वी आर गोइंग थ्रू शारजाह रूट राइट नाउ। और द रोड इज गोइंग टू बी वेरी सीनिक बिकॉज वी आर गोइंग टू बी पासिंग थ्रू अ लॉट ऑफ टनल्स। सो let's continue. So guys, we have just entered the शीश पार्क right now और ये है एरिया, इट्स अ प्रिटी वाइड एरिया और यहाँ पे बहुत बारबेक्यू चल रहा है। सो हम लोग ने अभी बारबेक्यू भी लाया नहीं है, बट इट्स अ वेरी गुड प्लेस फॉर फैमिली आउटिंग बिकॉज बहुत सारे लोग बच्चों के साथ आए, एल्डरली मम्मी पापा के साथ भी आए एंड डेफिनेटली इट इज़ अ वेरी गुड फैमिली आउटिंग। सो यहाँ पे प्रॉपर्ली बैठने के लिए मस्त जगह भी है, मतलब ऐसे शेड भी है और खेलने के लिए भी वो लोग कहते हैं घसरगुंडी और झूला भी है वहाँ पे। किड्स प्ले एरिया भी है और एक छोटा सा हाइकिंग ट्रेल हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि मैंने वो वीडियो में तो देखा था, अभी पता नहीं किधर है एग्जैक्टली। आई थिंक सो यहाँ से ऊपर है, बस थोड़ा ही, इतना ज़्यादा नहीं, और वही प्रॉपर स्टेयर है वहाँ पे। या आई थिंक मतलब एडवेंचर वाला नहीं है जैसे हमने अल रबी टावर में किया था वो। एक बात है गाइस, यहाँ पे ग्रीनरी बहुत अच्छी खासी मेंटेन की है। एज यू कैन सी द प्लेस इज सराउंडेड बाय ऑल रूखा सूखा माउंटेन्स, बट स्टिल द प्लेस इटसेल्फ इज प्रीटी ग्रीन। तो एज वी हैड राइटली प्रेडिक्टेड, एक छोटी सी हाइकिंग ट्रेल तो हम लोग को मिल गई है। अभी इतना तो एक्सरसाइज होगा नहीं इस पे, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत, या जबकि आए ही है हाँ। तो एक छोटा मोटा तो एक्टिविटी कर ही लेते हैं। कितना बड़ा माउंटेन, ऐसे खाई लग रही है देख यहाँ पे, मतलब ये पूरा तोड़ के वो लोग ने बनाया ना ये शीश पार्क, ये देख। अगर आपको ये हाइकिंग ट्रेल एज एन एक्सरसाइज यूज़ करना है तो 2-3 बार तो अप एंड डाउन करना पड़ेगा। सो गाइस, ऐसे इस प्लेस के बारे में बताने के लिए इतना ज़्यादा तो है नहीं, एक छोटी सी प्लेस है बट वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड है फैमिली के लिए और सबके लिए कुछ ना कुछ है। किड्स एरिया है यहाँ पे, यंगस्टर्स के लिए थोड़ा सा हाइकिंग ट्रेल बनाया है। क्या है और क्या है और क्या बोलना चाहती है स्वागत? आप कुछ तो बोल, कुछ तो बोल। अरे आज पहली बार मेरे को भूख नहीं लगी, तेरे को भूख ज़्यादा लगी। क्योंकि मैंने ओनली 2 व्हाइट एग ही खाया इसलिए। लेकिन इस प्लेस के आप बारे में कुछ तो बोल स्वागता। यहाँ पे ना बहुत बड़ी खाई है, उसको तोड़ के प्लेस बना है। ओह माय गॉड, ये मुझे प्लेस इतना अच्छा नहीं लगा, ओके लगा, इसलिए मैं कुछ ज़्यादा बता नहीं रही इस प्लेस के बारे में। बस एक बार के लिए आने के लिए अच्छा है कि क्या है एटलीस्ट शीश पार्क। यहाँ पे एक छोटा सा एम्फीथिएटर भी है, लेकिन कोई ड्रामा अनफॉर्चुनेटली चल नहीं रहा है, नहीं तो हम लोग को। लेकिन तुझे पता है क्या, खोर फक्कन में एक नया एम्फीथिएटर ओपन किया, हम लोग उधर जाते हैं। मैं तुझे वो प्लेस दिखाती हूँ जो बहुत ही मस्त है।
सो गाइस फिलहाल हम आए खॉर फक्कन बीच और इनफैक्ट यहाँ पे इस इंटेंशन से आए थे कि इसका जो गोल्डन फोक रेस्टोरेंट है, जो फेवरेट इसका रेस्टोरेंट है, वहाँ पे टॉम यम सूप बहुत दिनों बाद खा सके. नॉट ओनली दैट, आई वाज आल्सो क्रेविंग फॉर फिश एंड चिप्स, बट अनफॉर्चुनेटली दैट रेस्टोरेंट इज क्लोज्ड. और एज सच यहाँ पे बहुत सारे पिज़्ज़ा, पास्ता, बर्गर्स और फास्ट फूड के कैफेटेरियाज है, रेस्टोरेंट्स है, बट हमको दिख गया है कबाब. तो फटाक से पार्सल लेते हम लोग और जाते हैं बीच किनारे. वहाँ पे लोग पैरासेलिंग भी करें, वो भी देखते हैं, कबाब भी खाते हैं और पूरा वेदर का भी मजा लेते हैं. और इनफैक्ट मैंने ये भी सोचा कि कुछ थोड़ी बहुत वाटर स्पोर्ट एक्टिविटीज भी कर ली जाए आज, क्योंकि हाँ, इतने दूर आए तो इतना तो बनता है. बनता है. सो लेट्स टेक अ पार्सल एंड गो टू बीच. सगड़ी ये कैसे है ये जगह? नहीं, थोड़ा ग्रीन देखते हैं. थोड़ा ग्रीन उधर आगे देख आगे. सो वी आर एट द बीच नाउ एंड एग्जैक्टली इन फ्रंट ऑफ द सी. सो ये है सी, ये है हम और यहाँ पे हमारी पार्टी हो रही है. यस, एंड लेट्स ओपन अप कबाब नाउ. यस, इसलिए मैंने वो लास्ट में रखा. गाइस, सो अभी फटाक से हम लोग करते हैं लंच और अभी टाइम भी हुआ है 3:30, राइट? अरे और वाह, मस्त है. ओह वाओ, दिस आर लुकिंग सो डिलीशियस. और ये क्या है? ये हमस है. हमस है, मुताबेल है और ये सैलड है और यहाँ पे खबूज की रोटी है. दिस इज गुड, राइट? इट्स वेरी गुड. रेस्टोरेंट का नाम क्या है? वही रेस्टोरेंट का नाम ही भूल गया मैं एक्चुअली रिकमेंड करने के लिए, बट यहाँ पे आई थिंक ग्रिल अरेबिक ग्रिल है. अरेबिक ग्रिल exactly Khor Fakkan Beach के सामने. We happen to meet our fellow YouTuber here at Khor Fakkan Beach, and please tell me the name of the YouTube channel. Yeah, I'm King the DXB. Hi guys. Kinda DXB, Pleasure yeah. to see Yeah. you. I'm It's a pleasure to King the see you too, DXB. yeah. Yeah, that's amazing to have this nice community all Exactly, together, and we do all have amazing content, and I will Sure, post sure, it. sure. Okay, bye bye. Take care, bye bye. कुछ 1 किलोमीटर मैंने ड्राइव किया रहेगा एंड वी आर एज यू कैन सी स्टिल एट खॉर फक्कन बीच. लेकिन यहाँ पे स्वागता एज राइटली सेड कुछ अलग है, डेफिनेटली कुछ अलग है. और वो ऑफ कोर्स अच्छी सेड वो है वाटरफॉल, एंड इट इज वन ऑफ द बिगेस्ट वाटरफॉल्स आई हैव सीन In the इन द UAE. इंटायर यूएई. यस यस, ऑफ कोर्स आई हैव टू मेंशन यूएई क्योंकि वाटरफॉल्स तो हमने बहुत सारे इंक्लूडिंग नाइगरा Niagara. और नाइगरा इन इंडिया में बहुत सारे बड़े बड़े बहुत बड़े वाटरफॉल्स हैं. waterfalls इनफैक्ट इंडिया में भी इक्विवेलेंट टू नाइगरा जैसे वाटरफॉल्स भी है, लेकिन उसका एडवर्टाइज में इतना मार्केटिंग किया अच्छा नहीं है. किया नहीं है. या Yes. ओके गाइस, सो पीछे है बीच एज यू कैन सी एंड जस्ट इन फ्रंट ऑफ अस देयर इज अ वाटरफॉल. अभी पानी का आवाज़ बढ़ते ही जा रहा है क्योंकि बिकॉज वी आर जस्ट अप्रोचिंग दैट वाटरफॉल. बट फिर भी हमने रास्ता क्रॉस नहीं किया क्योंकि वो व्यू बराबर से नहीं आएगा अगर रास्ता क्रॉस करके एकदम नज़दीक जाए तो. ये रास्ता इन बिटवीन है और उसके बाद आता है सीधा वाटरफॉल. गाइस, अब होगी माइक की असली टेस्टिंग. तो स्वागता उधर सिनेमैटिक शॉट लेने में बिजी है GoPro से, और मैं ये सिर्फ इसलिए शूट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे माइक देखना है कितना इफेक्टिव है. अभी जो पानी का आवाज़ बहुत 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 लाउड है, बट एज रोड इज नोन फॉर रोड विल फिल्टर आई बिलीव. लेट्स सी, once I put it in the laptop I'll come to know how effective it is, but then road mics are supposed to be the best one. That's why I wanted to test it just next to the waterfall right now, and look at the speed of waterfall. This is the speed of waterfall. अभी आपको I think आवाज़ तो सुनाई दे रहा है, तो मैं एक काम करता हूँ, माइक वो साइड घुमाता हूँ और आपको सिर्फ और सिर्फ वाटरफॉल का आवाज़ सुनाता हूँ. ये है वाटरफॉल का आवाज़. So guys, we are literally getting a feel as if we are in little Europe right now because बहुत बड़ा amphitheater. Now unfortunately the sun is in opposite direction, लेकिन हमारे लिए अच्छा है क्योंकि यहाँ amphitheater को अप्रोच करते हुए हम एकदम मस्त व्लॉगिंग निकालेंगे क्योंकि sun is exactly on our face. Yes. But now I'll quickly show you the area. It's pretty huge, guys, big. too huge, and it is just next to the waterfall. So ये सब कब डेवलप हुआ? हम जब क्वारंटाइन थे ना, अंदर लॉकडाउन में बंद थे, तभी ये सब काम हो गया. Exactly. फुजेरा और खॉर फक्कन हमको कितना सुना सुना लगता था और बहुत सारी चीजें आ गई. अभी यहाँ पे बहुत सारी चीजें आ गई, जैसे एम्फीथिएटर, वाटरफॉल हो गया, वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो गए, अल्ट्रा बिग टावर है यहाँ पे, और क्या है, और बहुत अल रफीसा डैम. हाँ वो भी है. So
ये फिलहाल हम लोग एम्फीथिएटर के एरिया पे हैं। देखो कितना वास्ट है, आई मीन कितना ह्यूज है गाइस। सो जस्ट इन फ्रंट ऑफ इट देयर इज अ बीच, राइट? सो वेयर शी सेड लॉट ऑफ वाटर स्पोर्ट एक्टिविटीज आर देयर। तो अभी हम लोग अभी पता नहीं क्या ड्रामा वामा तो चल नहीं रहा, अभी क्या करेंगे हम लोग इधर आके? बंद है, हम एक जस्ट ओवरव्यू देते हैं कि वो कैसा एग्जैक्टली यहाँ से। Okay guys, so it's time to say goodbye to this amazing Khor Fakkan city. We have explored something which we had never explored earlier. In fact, ये recently ये सब built up हुआ था, इसका even waterfall भी। अभी मुझे एक question है अभी भी मन में कि waterfall का पानी किधर से आ रहा है? ऊपर से मुझे बहुत बड़ा टाकी लगा है और वहाँ बटन है ऑन और कुछ भी टाकी। तभी क्या बोलूँ, अभी वो ऐसे ये मैनुअल है ना, ये मैनुअल वाटरफॉल, आई मीन मैन-मेड वाटरफॉल है। मैन-मेड है ये। Oh my god, but it was really lit. I mean, it was as good as natural. So whatever it is, I hope you enjoyed this vlog. If you really did, please don't forget the like option. And then what? If you're not our subscriber, if you're new around to our YouTube channel, please do subscribe, guys. So अभी हम लोग जाते हैं घर पे। अभी घर पे जाने वाला रास्ता more or less same ही रहने वाला है. Of course, through the tunnels. If you have skipped that part, then go back to the earlier one. The road was kind of scenic as well. Yes. Okay. So that's it, guys. Stay blessed, stay happy, and enjoy your life. Bye.